कराची वे और गफलत से सड़कें खंडरात में तब्दील होने लगी हैं कब्रिस्तान से, से है सड़क सेवरेज मसाइल से दोषार है सड़कों पर बेहतर सीवरेज के पानी से गहरे गड्ढे पड़ गए हैं आवाम का आना जाना मुहाल हो गया जबकि तलबा और तालबात को भी सीवरेज के मसाइल के बाय सख्त मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है शहर कराची में मुसल होने वाली बारिशों को छह माह का अरसा गुजरने के बाद भी सखी हसन कब्रिस्तान के रोड आरोप बारिश के पानी की निकासी के लिए मेन सेवरेज लाइन ऐसी से हटाई छत दोबारा तामीर न हो सकी शहरियों और दुकानदारों का कहना है की गुजश्ता माह ऐसी कई गाड़ियाँ और माँ बेटी इस सेवरेज लाइन में छत न होने के बायस सामान समेत गिर चुकी है जिनकी लाशें बाद में निकाली गयी थी नमाज के कपड़े नहीं है मेरे इस काबिल के मैं नमाज पढ़ सकूँ और इन लोगों को मेरी ये समझ में नहीं आती इनको खुद नजर नहीं आता सोचने वाली बात है इनको नजर नहीं आता कि यार बंदा कितनी परेशान हो रही है साथ में कबर गुस्ताने से जनाजे भी गुजरते हैं नमाजी लोग भी गुजरते हैं ये गंदा पानी का पानी है पूरा थोड़ा सा कचरा फंसता है उसमें जो है ना पूरा गडर बहने लग जाता है ये जो गंदगी है ये अब से नहीं है काफी टाइम हो गया इसका नेमो बदल इन्होंने ये कर दिया सर्विस रोड को खत्म करके नाला बना दिया इसको और ये रोड तो कभी बना ही नहीं आज तक और इस नाले का कभी हल ही नहीं निकला स्कूल जाने वाले तलबा ने भी मेट्रो वन न्यूज को बताया कि सेवरेज के गंदे पानी के बायस रोड क्रॉस करना मुश्किल होता है यहाँ से आने जाने में बहुत तंगी होती है स्कूल में जाते पानी कीचड़ का होता है जब कपड़े खराब यहाँ पर कीचड़ है धक्के और खड्डे गुजरा ही नहीं जाता पानी है गटर हमें स्कूल जाना होता है कपड़े गीले हो जाते हैं गटर खुले हुए शहरियों का कहना है कि शहर कराची सिंध हुकूमत और बल्दे बल्दियास्मान कराची की ना अहली के बाय से एक बार फिर खंडर बनता जा रहा है हुकूमत इन सड़कों और सेवरेज के देरीना मसाइल हल करे कैमरामैन रशीद अलाना के साथ इधरीस अराई मेट्रो वन न्यूज़ कराची